आज मैं आपको एक ऐसी आवाज़ सुनाने लगा हूँ जिस आवाज़ ने पूरे के पूरे मेक्सिको को हिला दिया। लेकिन उससे पहले इमेजिन करो कि आपको एक आवाज़ बार बार आ रही है लेकिन उस आवाज़ के आने का कोई सोर्स नहीं है। अगर आप किसी को बताते हो तो वो आपकी बातों को बरसता है। कुछ ऐसा ही हुआ मेक्सिको के टाउस शहर के रहने वाले लोगों के साथ, जब उनको एक ही आवाज़ बार बार आ रही थी लेकिन उस आवाज़ के आने का कोई सोर्स नहीं था और वो किसी को बताते थे तो वो उनकी बातों को बरसता था। पहले तो ये आवाज़ एक दो लोगों को आ रही थी लेकिन आहिस्ता से ये आवाज़ पूरे शहर के अंदर फैल गई। जब ये मामला सीरियस हुआ तो रिसर्चर्स ने इसके ऊपर रिसर्च की लेकिन उनको भी कुछ पता नहीं चला। पहले ये आवाज़ सुन लो। हाँ, मुझे पता है आपको इसके अंदर कुछ समझ नहीं आई होगी। बस एक डीजल इंजन चलने की आवाज़ थी और उनको कुछ अलग सी आवाज़ें भी आ रही थी जैसे ट्रेन के चलने रुकने और एक डीजल इंजन के चलने की आवाज़। लेकिन हैरानी की बात तो ये है कि टाउस शहर के आसपास कोई ट्रेन स्टेशन ही नहीं है और ये अपने आप में एक अनसॉल्व मिस्ट्री बन गई है।